Hello everyone, welcome back to my channel Art Cooks and Looks. फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ काढ़े की रेसिपी। सर्दियों और बरसात के मौसम में लगभग हर व्यक्ति ज़ुकाम, खांसी, कफ, साथ ही बदन दर्द, सिर दर्द, बुखार और वायरल जैसी मौसमी बीमारियों की चपेट में आ जाता है। सदियों से इन सब छोटी मोटी बीमारियों से बचने के लिए और उनके उपचार के लिए हमारी दादी नानी एक विशेष काढ़ा बनाती थी। वैसे तो काढ़े में काफ़ी सारी चीज़ें डलती है, पर मैं यहाँ पर आपको सिर्फ 5 चीज़ों से काढ़ा बना के दिखाऊंगी, जो आप नॉर्मल सर्दी, ज़ुकाम, खांसी और वायरल में ले सकते हो। 5 चीज़ों में मैंने यहाँ पर तुलसी के ताज़े पत्ते लिए हैं, अदरक का छोटा सा टुकड़ा लिया है मैंने, 1 टीस्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून नमक लिया है। यहाँ पे मैं 2 सर्विंग बना रही हूँ, तो मैंने 1 गिलास पानी लिया है। तो सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी डालेंगे। उसके बाद हम उसमें तुलसी के पत्ते डालेंगे। इस तरह से हाथों से हम उसके छोटे छोटे पीसेस करेंगे और उसमें डाल देंगे। हल्दी पाउडर, नमक और फिर हम अजवाइन लेंगे। अजवाइन को इस तरह से हाथों में लेके थोड़ा मसल देंगे हाथों से ही और उसमें डाल देंगे। अब अदरक के टुकड़े को हम थोड़ा सा कूट के डालेंगे। अगर आप अदरक यूज़ नहीं करते तो आप ड्राई जिंजर पाउडर भी डाल सकते हो। अब हमें इस पानी को आधा होने तक उबलने देना है, यानी कि जो हमने 1 गिलास पानी लिया था वो आधा गिलास जितना हो जाए तब तक उबालना है, जिससे सारे इंग्रेडिएंट्स जो हमने डाले हैं उनके फ्लेवर्स अच्छे से मिल जाए। आप देख सकते हो काफ़ी पानी जल गया है और आधे जितना ही रह गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। तो ये हमारा काढ़ा रेडी है। ये काढ़ा आधा कप या आधी कटोरी दिन में 2 बार लिया जाए तो सर्दी, ज़ुकाम और खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा तीखी चीज़ें नहीं डाली, तो ये काढ़ा आप बच्चों को भी दे सकते हो। ज़रूरत लगे तो इसमें थोड़ा गुड़ या शहद डालकर भी दे सकते हो। 1 से 3 साल के बच्चों को 2 से 3 चम्मच और फिर एज के हिसाब से क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। यकीन मानिए, ये घरेलू नुस्खा मैंने खुद आजमाया हुआ है और ये 100% इफ़ेक्टिव है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें, मुझे आपकी कमेंट का इंतज़ार रहता है। वीडियो शेयर करें जिससे दूसरों को भी काढ़े से फ़ायदा हो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।